दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नोकिया 3 मोबाइल का एयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका बैक कवर हटाना है। बैक कवर हटाने के बाद इसका सिम ट्रे जो है, इसमें सिम लगता हो वो निकाल ले, क्योंकि अगर आप वो नहीं निकालोगे और उसका मेन बोर्ड निकालोगे तो वो आपका सिम ट्रे ख़राब भी हो सकता है। इसके बाद इसके ऊपर हिस्से वाले पेज खोल ले। पेज खोलने के बाद इसका बैटरी, सबसे पहले अपने बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। उसके बाद डिस्प्ले जैक और चार्जिंग फ्लेक्स वाला जैक निकाल ले और पावर और वॉल्यूम बटन वाला जो रिबन है वो निकाल ले और उसका मेन बोर्ड मोबाइल की हड्डी से निकाल ले। तो आप देख सकते हैं ये ऊपर हिस्से में आपका जो स्पीकर लगा होता है यही एयर स्पीकर होता है। तो दोस्तों अक्सर ये काम करना छोड़ जाता है, या इसमें आवाज़ स्लो निकल रही हो या ये आवाज़ पड़ रही हो, तो इस दौरान आपको ये स्पीकर तब्दील करना पड़ता है। अगर आवाज़ स्लो निकले तो आप इससे सफाई भी कर सकते हैं। टूथ ब्रश वाला जो इस पर दांत साफ़ करते उस ब्रश से इसकी सफाई कर दे, या किसी सुई से इसके जो सुराख बंद हुए हो तो उसको खोल दे, तो उससे आवाज़ तेज़ हो जाएगी। अगर उससे भी काम ना बने तो तब आपको ये स्पीकर तब्दील करना पड़ता है। तो इसमें नया स्पीकर लगाकर इसमें मेन बोर्ड लगा दे और इसको जितने भी रिबन है ये इसके मेन बोर्ड के ऊपर आने चाहिए, नीचे नहीं आने चाहिए। अभी इसका जो वॉल्यूम और पावर बटन वाला जो रिबन है वो लगा दे। ध्यान रखना है ये बहुत नाजुक होते हैं, बहुत जल्दी कट जाते हैं या टूट जाते हैं, तो आपने इसके साथ एहतियात करनी है। अभी डिस्प्ले जैक और चार्जिंग फ्लेक्स वाला जैक लगाकर सबसे आखिर में अपनी बैटरी को कनेक्ट करना है। बैटरी कनेक्ट करने के बाद इस पर एक कवर रखकर इसको थोड़ा सा जोर दे तो ये बैठ जाएगा। जब ये अच्छी तरह बैठ जाए तो फिर आपने इस पर पेच लगाने हैं। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने उतारे थे। अगर आप दूसरे पेच लगाओगे तो ये नीचे आपके स्क्रीन में चले जाएंगे और आपके स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर रखकर इसको थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद बैठ जाएगा। ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है।